हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको दिखाने वाले हैं न्यू टॉयज। हमारे पास कितने अच्छे अच्छे टॉयज हैं। देखिए, ब्लू कलर का एयरप्लेन हमारे पास है और ये ऑरेंज कलर का एयरप्लेन है। देन इसके बाद ब्लू कलर का एयरप्लेन है। हमारे पास टोटल कितने एयरप्लेन है देखते हैं। 1 2 3 4 और 5 एयरप्लेन्स हैं टोटल हमारे पास। टोटल 5 एयरप्लेन्स हैं। 5 ही था, काउंट करके देखिए। 5 है इसमें। 1 2 3 4 5 एयरप्लेन्स हैं हमारे पास। और बाइक देखते हैं हमारे पास। पिंक बाइक कितनी है टोटल? पिंक 1 और 2 बाइक्स हैं हमारे पास पिंक, और 2 ब्लू कलर की बाइक्स हैं, और 2 रेड कलर की फरारी कार्स हैं, और एक ऑरेंज कलर की कार है, एक ब्लैक कलर की, और एक ब्लैक कलर की फॉर्च्यूनर है हमारे पास। और उसके बाद देखते हैं और क्या क्या है हमारे पास। ये है हमारे पास येलो कलर की फरारी कार। और बाकी टोटल कार कितनी है हमारे पास? टोटल कार सारी मिला के कार हमारे पास है 1 2 3 4 5 6 7 कार्स हैं, 5 एयरप्लेन्स हैं। और बाइक देखते हैं कितनी है टोटल। देखो लगाकर उसको पार्किंग में। 1 2 3 और 4 बाइक्स हो गई। तो अब आज इनको हम देखिए इनकी नई नई रेस कराते हैं। हमारे पास एक फ्लाईओवर बना हुआ है जिसपे से हम इसको रेस कराएंगे। सबसे पहले हम किसको रेस कराने वाले हैं आज? बाइक से। सबसे पहले हम बाइक से रेस कराने वाले हैं। तो पिंक कलर की बाइक सबसे पहले हम चलाएंगे, फ्लाईओवर के ऊपर से छोड़ देंगे उसको और देखते हैं वो कितनी दूर तक जा पाती है। तो अभी अब हम अपना सेटअप तैयार कर रहे हैं। सेटअप तैयार करने के बाद हम ट्राई करते हैं, देखते हैं कि कितनी दूर तक हमारी बाइक जा पाती है। अब हमारा सब कुछ रेडी है। अब हम रेडी करने के बाद स्टार्ट करने वाले हैं। पहली हम बाइक स्टार्ट करते हैं। वाह, ये तो काफ़ी दूर तक जा पाई है। ये पहली पिंक कलर की बाइक। अब हम दूसरी बाइक पिंक कलर की बाइक चलाकर देखेंगे। पिंक कलर की बाइक देखते हैं कितनी दूर तक जा पाती है। ये तो उससे भी दूर जा पाई, लेकिन ये नीचे गिर गई है हमारी बाइक। तो अब हम टोटल 2 बाइक्स चलाकर देख चुके हैं, दोनों बाइक सक्सेसफुली। अभी 3rd बाइक हम चलाएंगे। तीसरी बाइक हमारी चलेगी ब्लू कलर की बाइक। देखते हैं कितनी दूर तक जा पाती है। ये बीच में गिर गई है। बीच में नीचे गिर गई, इसका एक्सीडेंट हो गया है। और ये 4th बाइक ब्लू कलर की बाइक चलाएंगे हम। 4 कलर की ब्लू कलर की बाइक। ये इसने टक्कर मार दी है अपनी, जो नीचे गिरी हुई बाइक थी उसमें टक्कर लग गई है। अब हमारा ब्लू कलर का एयरप्लेन आएगा। एयरप्लेन में देखते हैं कि हम कितनी दूर तक जा पाता है। ये तो ज़्यादा दूर नहीं जा पाया, जबकि एयरप्लेन को सबसे ज़्यादा दूर जाना चाहिए, लेकिन एयरप्लेन ज़्यादा दूर नहीं जा पा रहा है क्योंकि इसमें शायद इसका आगे का टायर पंचर हो चुका है। और अब दूसरा ब्लू कलर का टायर, ये देखा, ये भी इतनी दूर ही जा पाया। ये ज़्यादा दूर जा ही नहीं पाते हैं, एयरप्लेन सिर्फ इतनी दूर रह जाते हैं। और अब थर्ड एयरप्लेन चलाकर देखते हैं। ये है ऑरेंज कलर का एयरप्लेन। अब देखते हैं ये कितनी दूर जाता है। ये भी ज़्यादा दूर नहीं जा पाया। ये भी जितना ब्लू कलर की दूरी थी उतनी ही दूरी तक ये पहुंच पाया है। अब उसके बाद हम 5th एयरप्लेन ट्राई करते हैं। 5th एयरप्लेन कहाँ तक जा पाएगा? ये तो काफ़ी दूर चला गया है दोस्तों। देखिए कितनी दूर गया है ये। इसमें शायद अच्छा टायर लगा हुआ था। ये बाइक के पास पहुंच गया था बिल्कुल। अब हम नेक्स्ट क्या ट्राई करने वाले हैं? अभी हमारे पास शायद एक एयरप्लेन और बचा हुआ है। अभी हमने 4 ट्राई करे हैं, अभी एक एयरप्लेन और बचा हुआ है लास्ट। ये 5th एयरप्लेन है। 5वां एयरप्लेन देखते हैं कहाँ तक जा पाता है। और ये गया, और ये तो बीच में ही रुक गया, ज़्यादा दूर नहीं जा पाया। अब इसके बाद हम देखते हैं अब नया क्या ट्राई करेंगे। कौन सी कार ट्राई करेंगे हम? सबसे पहले हम BMW कार ऑरेंज कलर की ट्राई करते हैं कि ये कितनी दूर जा पाएगी फ्लाईओवर से। इसमें देखते हैं कितनी स्पीड से आती है। वो ये तो बहुत स्पीड से गई और उसने सीधा टक्कर मारी, और ये नीचे देखिए उल्टी हो चुकी है, नीचे पलट गई है, ये नीचे गिर गई है। और अब इसके बाद हम ट्राई करने वाले हैं नेक्स्ट
नेक्स्ट कौन सी कार ट्राई करेंगे हम? नेक्स्ट करेंगे येलो कलर की फरारी कार। फरारी कार को देखिए कहाँ तक जा पाएगी। अब येलो कलर की फरारी कार, वाह, ये तो बहुत दूर तक चली गई है। फरारी कार दिख भी नहीं है, इतनी दूर चली गई है कि कहाँ, बहुत दूर गई है। अब एक नेक्स्ट फरारी कार एक और ट्राई करते हैं, अब ये कितनी दूर तक जा पाती है। वो बड़ी स्पीड से फरारी कार जाती है, स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। आपको सभी को पता है कि फरारी कार की सबसे ज़्यादा स्पीड होती है, ये तो 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जाती है। अब ये फरारी कार भी हमारी हो गई है, BMW कार भी हो गई है। अब हम इसके नेक्स्ट कौन सी ट्राई करेंगे? अब हमारी रेड कलर की फरारी आ चुकी है। अच्छा, ये तो लैम्बोर्गिनी है। लैम्बोर्गिनी को ट्राई करते हैं कि कितनी दूर तक जा पाती है। लैम्बोर्गिनी हमारी, वो बड़ी स्पीड से गई और उसने तो टक्कर मार दी है, और देखिए कहाँ खड़ी हो गई है टक्कर मारकर। इसके बाद हम एक और, ये हमारे पास रेड कलर की लैम्बोर्गिनी है। लैम्बोर्गिनी को चेक करते हैं कहाँ तक जाती है। ये तो टक्कर मार के इसने सारी एयरप्लेन्स को भी नीचे गिरा दिया है। बड़ा एक्सीडेंट, जबरदस्त एक्सीडेंट हुआ है, और सारी एक्सीडेंट के बाद नीचे गिरा दी गई है सारी गाड़ियां हमारी। अब इस एक्सीडेंट से हमने क्रेन से ऊपर एयरप्लेन उठाया सब कुछ।